आज जो मैं कविता लेकर आई हूँ आप सबके समक्ष प्रस्तुत करूँगी, उस कविता का शीर्षक है विवाहित बंधन। तो विवाह मतलब शादी, उसी से जुड़ी हुई मेरी कविता है आज की। प्रेम विवाह में तो आप सभी जानते हैं पहले से सब कुछ तय हो जाता है। तो रही बात अरेंज मैरिज की, ऐसी शादी में लोग अनजान होते हैं, एक दूसरे के विचारों से अनजान होते हैं। तो वो एक दूसरे को लेकर क्या सोचते हैं और ख़ासकर कि महिलाएं क्या अपेक्षाएं रखती हैं अपने जीवन साथी को लेकर, तो आज वो आप सबके समक्ष रखती हूँ। मेरी कविता का शीर्षक है विवाहित बंधन। निशब्द में भी शब्द छुपा है, नैनों ने फिर काव्य रचा है। निशब्द में भी शब्द छुपा है, नैनों ने फिर काव्य रचा है। कटुवाणी में भी शहद घुला है, जाने अनजाने मानो मृग नैनों से तीर चला है। तासीर में बंधन के नर्म लहसा छुपा है, गर्माहट ने फिर कोई आकार सा बुना है। अर्थ नहीं इस बंधन का केवल विवाह है, अर्थ नहीं इस बंधन का केवल विवाह है। प्रेम के प्रति प्रतीक्षा का समर्पण बरसों से होता चला है। अब पत्नी अपने पति को लेकर क्या अपेक्षाएं लेकर आई है, तो वो आपके समक्ष रखती हूँ। अपने पति से क्या कहती है, सुनो। ऐसा लगता है हम तुम विवाह में नहीं प्रेम में हैं। दो विपरीत ध्रुवों के मध्य सादगी की आकर्षित चरम बिंदु पर हैं। घोर संघर्ष के दिनों में भी एक दूजे से बंधी प्रेम की अदृश्य डोर से बंधे हैं। किंतु मैं नहीं चाहती कि मेरा ये प्रेम महज हमारे विवाह तक सिमट कर रह जाए। मेरी चाहत है ये कि मेरे शब्द तुम तक मेरे ना होने पर भी पहुंचकर तुम्हें मेरा एहसास दिलाएं। मेरी कविताओं को तुम महत्व दो, मेरे होने पर ही केवल मुझे प्रेम मत दो। मेरी कविताओं को तुम महत्व दो, मेरे होने पर ही केवल मुझे तुम प्रेम मत दो। मेरे कांधे पर अपना सिर रखो, गुजरते वक्त बागीचों से कुछ फूल मेरे बालों में भरो। जीवन के आखिरी पड़ाव जिसमें इंसान के पास शेष कुछ भी नहीं होता, उस पड़ाव में तुम मेरे पहले प्रेम सा मुझे सवारो। कुछ बोलने को जब मैं रहूँ ना, कुछ बोलने को जब मैं रहूँ ना, तब तुम मेरी जिह्वा बन मेरे शब्दों को पुकारो। हमारे कमरे का आईना मेरी मुस्कुराहट से परिचित है। मेरे होठों की सिसकियों को तुम भी अब पहचानो। मेरे सुख दुख में साथ नहीं, किंतु मेरे बनते बिगड़ते लहजे को हर क्षण अपना मानो। विवाह की स्त्री खुद की रहती नहीं, और जब चढ़ता है प्रेम उस पर, तब वो संघर्ष या हर्ष नहीं स्नेह हो जाती है। अपने पति के प्रेम में लीन होती वो हर दायरा पार कर जाती है, क्योंकि विवाह में बंधी स्त्री विवाह की और प्रेम में पड़ी स्त्री केवल प्रेम की कहलाती है। तो ये तो रही स्त्री की, पत्नी जो अपने पति से कहती है। तो अब देखिएगा कि पति क्या उसका जवाब देता है। तो मेरे जीवन में दस्तक तुम्हारे आगाज से हुई है, लाजमी सा हो रहा है मेरी ही किस्मत पर इतराना। अपनी खुशियाँ तुम्हें देकर तुम्हारे दुख तुमसे लेकर, लाजमी सा हो रहा है तुम्हारे प्रेम के दायरे में मेरा डूबना। मैं अब तक आंचल तले रहा हूँ, धूप छाँव का अधिक अंतर नहीं जानता। आंचल से मेरा अर्थ माँ, दादी, बहन और दीदी से है, जिनका रूप मैं स्वयं साक्षात देवी सा मानता हूँ। पुरुष होकर पुरुषों को महान नहीं मैं कह सकता, पुरुष होकर पुरुषों को महान मैं नहीं कह सकता, मगर पुरुष होकर पुरुषों को नकारा भी मैं कभी कहलाने नहीं दे सकता। पुरुष तो वो है अगर वो माँ के आंचल में रहना जानता है, तो अपनी अर्धांगिनी को अपना आधा हिस्सा भी मानता है। तुम जीवन संगिनी हो मेरी, तो तुमको अपना हृदय भी जीवन भर के लिए सौंपता है। माँ के आंचल में ही रहकर तुम्हारी साड़ी के पल्लू को संभालता है। तुम्हें अपने संग जोड़कर पहले दिन से जो सपने बुने हैं, हाँ उन्हीं सपनों को सच करना। और मैं तुम्हारे प्रेम में पढ़कर गज़लें नज़में लिखना चाहता हूँ।
मैं वो सावन की पहली बरसात तुम्हारे साथ भीगना चाहता हूँ। हरियाली तीज पर तुम्हें कांच की हरी लाल चूड़ियाँ तोहफे में देकर तुम्हारे साथ झूला भी झूलना चाहता हूँ। कभी कभी गुलाब, मगर हाँ, रोज़ दफ्तर से लौटते समय बालों में तुम्हारे गजरा खुद अपने हाथों से सजाना चाहता हूँ। तुम्हारे पुकारने से नहीं, बल्कि तुम्हारी खनकती चूड़ियों से और पायल की छनकार से हमारे प्रेम को अर्थ देना चाहता हूँ। यदि रूठी हो मुझसे तुम, तो रूठने पर तुम्हें गीत सुनाकर तुम्हें हंसते हंसाते मनाना चाहता हूँ। तुम्हारे बनते बिगड़ते लहजे को क्षण भर नहीं, आजीवन अपना बनाना चाहता हूँ। बिन कसमों वादों के मैं विवाह के बंधन में रहना चाहता। कभी कभी मैं भी तुम्हें काला टीका लगाकर तुम्हारी नज़र उतारना चाहता हूँ। जीवन की हर संभव असंभव वस्तुओं को मैं तुम्हारा प्राणधार बन संग संग तुम्हारे प्रेम प्रेमिकाओं सा ग्रंथ भी लिखना चाहता हूँ। विवाह में पुरुष निखर जाता है, विवाह में पुरुष निखर जाता है, स्वयं को भाग्यशाली मानने लगता है। प्रेम स्वीकार होता है जब जब उसका, तो पुरुष प्रेम में श्री कृष्ण सा और विवाह में मर्यादा पुरुषोत्तम राम सा बन जाता है।